आज बिल्कुल कराची का मौसम बहुत ज़्यादा खुशगवार हो चुका है। ठंडी ठंडी हवा चल रही है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ कराची के फेरी हॉल में, जहाँ पर बड़ी तादाद में लोग आए हुए हैं जो मौसम से महसूस हो रहे हैं। महकमे मौसमियात का कहना है कि कराची में आज भी मौसम खुशगवार रहेगा, चूँकि समंदरी हवाएँ बहाल हो चुकी हैं। तो बड़ी ज़बरदस्त सैर व तफरीह का मुकाम है फेरी हॉल। यहाँ पर दूर दूर से लोग आते हैं जो न सिर्फ यहाँ पर खेलते हैं, तस्वीर बनवाते हैं, बल्कि कुछ यहाँ पर टाइम भी स्पेंड करते हैं, अपनी फैमिली के साथ भी आते हैं। तो अगर आप लोग भी मौसम से इंजॉय करना चाहते हैं तो कराची के फेरी हॉल में आइए, जहाँ पर मौसम बहुत ज़्यादा खुशगवार है, बहुत ज़्यादा ग्रीनरी है। जबकि महकमा मौसमियात ने खुशखबरी भी दी है कि अगस्त के पहले हफ्ते में कराची में बारिशें भी हो सकती हैं।